तो भाई ये है मेरा पावरफुल एम्पलीफायर जो कि 3055 ट्रांजिस्टर इसमें लगे हैं 4। तो ये 2 चैनल हैं, दोनों चैनल पे मैंने अभी लोड दे रखा है। तो ऊपर वाला चैनल में ये 10 इंच वाला लोड चल रहा है सब ऊपर का, और नीचे वाला चैनल में ये वाला लोड चल रहा है। तो अभी दोनों का आप आवाज़ सुनेंगे कि किस तरीक़े का है। ये 8 इंच का सब ऊपर लगा, इसमें देखिए, इसका मैं कलर दिखाऊंगा। ये देखिए, अभी चलाते हैं दोनों को। इसका आवाज़ आपने सुन